वीडियो की एडिटिंग तब तक बोरिंग लगती है जब तक तुम उसमें साउंड इफेक्ट ऐड नहीं कर देते। हेलो, इट्स डे 5 ऑफ वीडियो एडिटिंग सीरीज। तो सबसे पहले तुम ये साउंड इफेक्ट सुनो। तो मैं तुम्हें ऐसे साउंड इफेक्ट प्रोवाइड करने वाला हूँ जिससे तुम्हारी एडिटिंग प्रोफेशनल लुक तो देगी ही, साथ में तुम एक एडिटर हो, देन ये साउंड इफेक्ट का यूज करके अपने क्लाइंट को इम्प्रेस कर सकते हो। तो मेरे पास 100+ साउंड इफेक्ट है। अब तो अगर तुम्हें चाहिए देन तुम मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन एंड ऑल्सो इन चैनल अबाउट सेक्शन। और सब्सक्राइब करना मत भूलना फॉर मोर वीडियोज।